अस्सलाम वालेकुम। न्यू अराइवल्स के साथ आपके साथ मौजूद हैं। बहुत टाइम से हमसे क्वेश्चन किए जा रहे थे कि हेयर केयर से रिलेटेड प्रोडक्ट्स कब आएंगी, तो बिल्कुल यहाँ पे हमारे पास 3 ब्यूटीफुल अमेजिंग डिलीशियस पैक्स मौजूद हैं जो कि नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ बने हैं और इसको कह रहे हैं हम हेयर स्मूदीज़। और स्मूदीज़ का सुन के मुँह के अंदर पानी आता है कि वैसे ही वो इतने डिलीशियस होते हैं। तो ये क्या चीज़ हम इंट्रोड्यूस करा रहे हैं अंडर द ब्रांड लव नेचर। सबसे पहले हमारे पास मौजूद है एवोकाडो एक्सट्रैक्ट्स के साथ, जो कि रिच इन विटामिन ऑयल्स होते हैं और स्किन के लिए, हेयर के लिए बेस्ट प्रोडक्ट है। ये मास्क जो है फॉर ऑल हेयर टाइप्स है, हर कोई इसको यूज़ कर सकता है और इसकी ख़ासियत ये है कि बालों को सॉफ्ट कर देता है, शाइनी करता है और लीव करता है बालों को नेचुरल शाइन के साथ। फिर हमारे पास एक और फ्लेवर मौजूद है जो कि है मैंगो, क्योंकि और दिस फ्लेवर गोज़ फॉर द कलर ट्रीटेड हेयर। ज़्यादातर ख़वातीन के बाल ड्राई और डैमेज होते हैं, किस वजह से? कलर करने की वजह से। तो उनके लिए सोल्यूशन आ गया है कि वो अपने बालों को रिपेयर कर सकती हैं, हेल्दी कर सकती हैं, शाइनी कर सकती हैं विद हेयर स्मूदी ऑफ मैंगो। और जिन लोगों के बाल ड्राई और डैमेज हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा टूटते हैं, उन लोगों के लिए आया है बनाना फ्लेवर। ये 3 फ्लेवर्स हमारे साथ मौजूद हैं, तीनों की अलग अलग खासियत है। अब मैं आपको बताऊंगी कि इसको यूज़ कैसे करना है। इसके 2 तरीके हैं यूज़ करने के। एक सिंपल तरीका ये है कि जब आप अपने हेयर वॉश करें उस वक्त ही आप ड्यूरिंग शावर अपने बालों में अप्लाई करें फ्रॉम रूट टू द टिप्स, और उसके बाद आपने 10 मिनट्स के बाद इसको वॉश आउट कर लेना है, ठीक है। और ये बिग पैक है 30 ml का। अगर शोल्डर लेंथ के बाल हैं तो एक पैक आपका 2 टाइम्स यूज़ हो सकता है। दूसरा तरीका इन्होंने बताया है इन साशेज़ को यूज़ करने का, इन पैक्स को यूज़ करने का, कि आपने हेयर वॉश करके डैम्प बालों में, जिसके अंदर से पानी ना गिर रहा हो, गीले गीले बालों में आपने इसको अप्लाई कर लेना है और फिर आपने शावर कैप पहन के हेयर कवर करके ओवरनाइट के लिए आपने बालों को वैसे ही रहने देना और सुबह आपने वाटर से रिंस कर लेना है। क्योंकि विंटर्स हैं, हम बालों में इस तरह ठंडक नहीं छोड़ सकते, तो मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि आप हेयर वॉश करने के बाद डैम्प बालों में टॉवल ड्राई करके इसको 2 आवर्स तक अप्लाई करें और उसके बाद आप इसको अच्छे से पानी से वॉश कर लें। एंड यू विल गेट द बेस्ट रिजल्ट इन जस्ट 2 आवर्स, जिससे आपके बाल हेल्दी, शाइनी, ग्लोइंग हो जाएंगे और नेचुरल उनके अंदर बाउंस आएगा जो कि हेल्थ को शो करेगा। सो डोंट मिस दिस अमेजिंग ऑफ़र। जस्ट इन 279 हमें ये एक पैक मिल रहा है जो कि आपके बालों की ग़िज़ा है। बेसिकली दिस इज़ द फूड फॉर योर हेयर। तो अपने बालों को अच्छी ग़िज़ा दें ताकि वो भी खुश हों और अपने आगे बढ़ें।